हेलो दोस्तों, एसके मोबाइल वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। गाइस हमारे सामने देखिए यहाँ पे मोबाइल आया है E1200। तो इसमें समस्या क्या है गाइस, देख मैं आपको दिखाऊंगा। इसकी एक तो बैकलाइट बंद नहीं हो पा रही, 10 सेकंड का मैंने टाइम लगा रखा है फिर भी ये बंद नहीं हो पा रही, ठीक है। और इसमें आवाज़ कट कट के आ रही है और चार्जिंग भी कभी कर रहा है कभी नहीं। ये सारी समस्या का समाधान हम एक बार में ही करेंगे कंप्लीट गाइस, इसको रिपेयर करके बताऊंगा। पहले मैं आपको देखिए दिखाना चाहता हूँ। देखिए बैकलाइट मैंने काफ़ी देर से पकड़ा हुआ है, इसकी बैकलाइट बंद नहीं हो रही, मतलब डिस्प्ले की लाइट भी बंद नहीं हो रही ना बटनों की बंद हो रही। इससे क्या हो रहा है, बैटरी रखी रखी डाउन हो रही है। कस्टमर की सबसे मेन प्रॉब्लम तो यही है। फिर उसके बाद आवाज़ कट कट के आ रही है। फिर थर्ड नंबर पे चार्जिंग की समस्या। तो गाइस इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे करेंगे मैं आपको ज़रा बताऊँ। देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसमें मैंने टाइम क्या लगा रखा है। देखिए सेटिंग में गया, मैं डिस्प्ले पे गया यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए गाइस बैकलाइट पे गया। देखिए 10 सेकंड का टाइम है, मैं ऊपर नीचे करके दिखा दूँ। देखिए 10 सेकंड पे ओके कर दिया मैंने, ठीक है। मैं बैक से आता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। देखिए यहाँ पे कोई भी नहीं हुआ। यहाँ 12-13 सेकंड भी हो चुकी हैं, तो यहाँ पे कोई भी बैकलाइट बंद नहीं हुई। ये समस्या कहाँ आती है, क्यों आती है, मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी अच्छे समझ, वरना समझ में नहीं आने का आपके। फिर आप कमेंट करोगे सर ये क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो गाइस इसके सिम चिप वगैरह हम निकाल लेते हैं और इसको खोल लेते हैं, ओपन कर लेते हैं। आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, इसको ओपन थोड़ा फास्ट फॉरवर्डिंग करूँगा। तो इसे फ़ोन को ओपन कर लेंगे। गाइस मैं बताऊंगा ये समस्या बहुत ज़्यादा आती है, और इसकी समस्या आप कुछ से कुछ बदल देते हो। आपको कुछ बदलने की जरूरत नहीं है, मैं बताऊंगा आपको करना क्या है और क्या बदलना है। मेन चीज़ आपको जब ऐसी समस्या है क्या करना है, देखिए इसका पहले यहाँ पे हमें देखना है जो इसमें मेन जैक है, जो चार्जिंग जैक है, लीड जैक है, सब कुछ इसमें देखना है। कोई मॉइस्चराइजर वगैरह तो देख सकते हो आप गाइस, इसमें कितना हरे कलर का और सफ़ेद कलर का हो रहा है। ये क्या है, ये वाटर डैमेज की समस्या है। मतलब जैसे आप पिन को मुंह में लगा के इसमें कस्टमर लगाता है तो वो समस्या है। ये प्रॉब्लम जब आती है इस तरह की, जैसे आप इसमें अभी देख रहे हो सफ़ेद और नीला। देखिए पहले चार्जिंग के वो नीचे एक प्लेट तार का इसी की देखते हैं। देखिए वहाँ पे कोई मॉइस्चराइजर वगैरह नहीं है। फिलहाल हमें उसको ऐसे ही पैक कर देना है, नीचे से कभी कुछ नहीं छेड़ना। अब करना क्या है गाइज, सबसे पहले हमें ये जो बैटरी कनेक्टर और जैक है हमारा, यहाँ पे हमें थिनर से इस तरह का ब्रश ले लेना है, थिनर से भिगो के। यहाँ पे आपको पीसीबी क्लीनर लेना है, वैसा थिनर नहीं पेंट वाला, पीसीबी क्लीनर जो आता है मोबाइल वाला, ठीक है। उसको अच्छे से यहाँ पे सफ़ा करना है। दोस्तों कोई बात नहीं, अगर आपके डिस्प्ले में भी एक दो बूंद चली जाती है थिनर की, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। वो क्या होगा, आपके 10 से 5 मिनट बाद वो बिल्कुल सूख जाएगा, पता भी नहीं लगेगा। चाहे वो पूरी डिस्प्ले आप डुबो के निकाल देना, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे आ गया, बेफिक्र रहना। और यहाँ पे इस तरह से भिगोगा आपको लगाना, जाता है जाने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप बेफिक्र होकर मोबाइल भी ऑन कर दोगे ना डुबोगे, जब भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से जैक को आपको बहुत देर तक सफ़ा करना है। मेरे कहने का मतलब आप समझ रहे हैं ना। इसमें क्या आता है, जब हमारे जैक ये होता है, इसी में ही हमारा सॉफ्टवेयर होता है, इसी हमारे लीड का होता है, इसी में ऑन ऑफ वगैरह का, और हमारा इसी में ही चार्जिंग का होता। क्या है, जब छोटी छोटी पिनों पे, दो पे, एक पे भी कार्बन जम जाता है तो वो टच हो जाती है। उसकी वजह से क्या होता है, हमारी लीड अप डाउन, हटने लगना, हटना लगना, इस तरह का बना रहता है। तो उसमें क्या होता है, हमारी बैकलाइट जो होती है वो बंद नहीं होती है, क्योंकि लीड आप हटाओगे लगाओगे, हटाओगे लगाओगे सैमसंग मोबाइल में, तो बैकलाइट बंद नहीं होगी। है फिलहाल हिट हमने देखिए मशीन गाइस से। यहाँ पे मोबाइल अच्छे से देखिए सफ़ा मैंने किया मशीन है। चला ली है, उसके बाद में थोड़ी सी हीट मशीन मार देनी है आपको, सफा करना हल्की सी, होगा। ज़्यादा नहीं, नॉर्मल नॉर्मल सी, थोड़ी देर के लिए। आज रक्षाबंधन है। ठीक है गाइस, देखिए हमने यहाँ पे अभी इसमें मशीन हल्की हल्की सी मार दी है। तो मैं एक उसके बार बाद वैसे इसके ही जैक इसको पे कर भी थोड़ी लेता सी हूँ। मशीन आपको मार देनी है इस तरह से, चारों तरफ से हल्का हल्का सा, ठीक है। जैक सूख चुका है। अब करना क्या है, अगर आपका इस देखिए कंडीशन फिलहाल तो जैक की सफ़ा है, फिर भी अगर प्रॉब्लम सॉल्यूशन नहीं होता मैं फिर भी बताऊंगा। देखिए पहले आपको यहाँ पे एक बार जैक को इसमें ब्लेड दे के बारीक वाला, जो हमारा 11 नंबर का होता है, इसको सर्जिकल ब्लेड बोलते हैं, जो कि लैमिनेशन में यूज़ होता है ज़्यादातर हमारा। इसको साइड साइड से, पिनों पे नहीं टच करना है, जो साइड साइड का एरिया है वहाँ से आपको डस्ट निकालना है। इसमें से आपको डस्ट ज़रूर निकलेगा, क्योंकि जो ओल्ड मोबाइल होते हैं उसमें करते हैं यहाँ डस्ट बढ़ जाता है, फिर हमारी पिन आधे आने लगती है, फिर कुछ टाइम ऐसा होता है वो ढीली रह जाती है, उसमें बाहर की बाहर ही निकल जाती है, वो लॉक नहीं फिर पाते। लॉक तक हमारे कनेक्टर भर जाता है, मतलब वो उसमें कबाड़ा डस्ट वगैरह भर जाता है। तो ये पहले आपको सबसे पहले स्टेप यही करना है इस मोबाइल में, क्योंकि ज़्यादातर समस्या जैक से ही बहुत सारी जैक समस्या आती हैं। आवाज़ कटने की समस्या क्यों, मैं बताऊं क्यों। क्योंकि देखिए जब इसमें लीड हटती है लगती है तो क्या होता है, उसमें इन होती है आउट होती है, इन होती है आउट होती है आवाज़।
तो उसमें क्या होता है, मशीन मार खट दूंगा। आने लगती है आवाज़। तो सबसे पहले इस जैक को क्लियर करना होगा, तभी आगे इसमें कुछ करना होगा, क्योंकि गाइस ये जैक देखिए क्लियर अब नहीं मैं होगा इसको चेक करके तो देखता आपको हूँ। हमें कुछ यही नहीं करना है होता। बस, इसमें और कुछ नहीं करना। अगर आपको तो ज़्यादा फिर भी देखिए यही हमने यहाँ पे प्रॉब्लम लग फिलहाल रही है बहुत अच्छे तो सफ़ा आप कर इसके लिया ये है, जो ये एक दो जैक बार है और अच्छे पिने सफ़ा देख कर रहे हैं ना, लेंगे। सारी पीछे की लगी हुई। अन्यथा हम आप सारी काट दो, आपको लास्ट बहुत की ही दो छोड़ के, शानदार फर्स्ट उपाय की दो बताऊंगा, छोड़ आप के, कुछ नहीं मतलब करना चार्जिंग चाहते की तो। छोड़ के हेडफोन की काट तो दो। आपको कैसे करना है 100% मैं भी गारंटी से बताऊंगा। आपका पहले मैं ये ट्रिक आजमा प्रॉब्लम के से दूर गाइस हो हमने जाएगी। देखी। तो मैं एक बार अब इसको इसको फ़ोन चेक को एक कर बार लेता ज़रा हूँ। चेक कर लेंगे, चेक तो इसे मैं पैक हेडफोन करके इसे चेक करना है, कोई हैंडसेट दिक्कत को नहीं यहाँ है। पे अब एक बार गाइस थोड़ा बंद बहुत कर एक लेता दो हूँ। बूंद नीचे गया होगा, अभी मैंने तो खोल के मैं अब सफ़ा नहीं इसको किया एक फिलहाल, बार मैं ऐसे ही चेक कर लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। चला तो के हम देख फ़ोन लेता करते हैं, हूँ। देखिए वहाँ पे देखिए इस पे डिस्प्ले पानी पे तो थोड़ा सा देखिए शो हो सब रहा है, जम कोई गया, दिक्कत लेकिन नहीं है, ये जो थोड़ी देर बेफिक्र में रहिए, चला थिनर है जाएगा। वो। अब अगर क्योंकि पानी ये वगैरह थिनर होता की तो वो है। समस्या है, तो बेफिक्र रहिए कि कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फिर देखिए आप अब ये ये सोचो कि ये सेट ऑन उठा हो रहे रहा हैं, है। ऐसा कुछ नहीं है, तो ऑन बेफिक्र रहिए। होने के बाद हम देखते देखिए हैं मोबाइल कि ऑन ये हो रहा है, अब इसका कोई बैकलाइट टाइम प्रॉब्लम अभी भी देखते है या हैं नहीं ज़रा। है। गाइस ये तो समस्या आप बहुत सेकंड ज़्यादा गिन बनती है लीजिए, मोबाइल में, 1 इसलिए कह रहा हूँ थोड़ा 2 टाइम देना पड़ेगा, काम सब 3 होगा। टाइम दो, 4 काम करके दिखाऊंगा मैं। 5 देखिए 1 6 2 7 3 8 4 9 5 10। 6 देखिए अभी भी ये प्रॉब्लम 7 सॉल्व नहीं हुई। तो 8 फिर हमें 9 करना क्या 10। होगा, वही देखिए करना गाइस होगा ये जो मैंने मतलब बंद बताया तो हुआ आपको। नहीं, अब देखिए इसके वे सारे ये पिने बंद काट नहीं हुआ। देंगे। तो इस तो मैं समस्या में इसको एक करेंगे बार क्या, और देखते खोल हैं कि लेता अभी हूँ। भी नहीं हुआ। अब इसको खोलेंगे दोबारा। अब क्या करना है, सेकंड स्टेप मैं आपको ज़रा बता देता हूँ, बहुत सिंपल तरीका का है। फिर आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व होगी, इससे तो होगी ही होगी। पहले तो ये ट्रिक आजमानी है जो मैंने बताई, मतलब फिर जो सेकंड जो स्टेप है इसकी जो देखिए पिने करना हैं क्या है। अब हेडफोन हमें वाली, इसकी जो हमें ये सारी काट बैटरी लेंगे जो हम एक हमारा ब्लेड की ये वाला सहायता से। लीड ये है देखिए काटनी कैसे है, मैं चार्जिंग आपको दिखा कनेक्टर, दूँ एक बार। इसकी सभी पिनें काट देनी है। पिन यहाँ की नंबर जो एक ये फिर जली फर्स्ट की हुई 2 है। छोड़ के, और पिन नंबर लास्ट की 2 छोड़ के, ये हमारी चार्जिंग की होती हैं, शुरू की 2 और लास्ट की 2, इनको छोड़ के बाकी सब काट देनी है इस तरह से ब्लेड से। प्रिंट नहीं कटेगा, फिर बेफिक्र इसको रहिए, आराम से काटना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी। शुरू की 2 छोड़ के और लास्ट की 2 छोड़ के, वे सिर्फ हमारी चार्जिंग की होती हैं, ठीक है। ये छोड़ के आप इनको सभी को काट देना, इसको फिर और आयरन इसकी की सहायता से यहाँ से सफा भी पीछे करना होगा हमें। से सोल्डिंग आयरन से रिमूव कर देनी है। उससे क्या होगा, इसकी लीड वगैरह की जो सोर्टिंग है चार्जिंग जैक में सब निकल जाएगी। क्योंकि देखिए गाइस मेरी ये वीडियो जैक लंबी तो बदलना होती है, पर हमारे आपको पास तो अभी है नहीं, इसमें हर एक लॉकडाउन चल रहा जो है, जानकारी तो मिलेगी जैक आपको फ़िलहाल अच्छी तो मिलेगी। बदल जाते हैं। अगर ये जैक देखे गाइस बहुत ही मुश्किल मिलता है, क्योंकि ये ओरिजिनल जैक होता है इसमें, और लोकल जैक आपका काम नहीं करेगा इसमें। तो ये ओरिजिनल जैक में करना क्या है, बीच की सारी पिनें काट देनी है, लास्ट की 2 और शुरू की 2, ये चीज़ याद रखनी है। लास्ट की 2 और शुरू की 2 ये छोड़ के बाकी सबको काट के इस तरह से सोल्डिंग उनकी हटा देनी है और सफ़ा कर देना है इस तरह से, जैसे मैं कर रहा हूँ बारीक आयरन से, ठीक है। जिसको जो जौन सा आयरन से आपको सही लगे, इस तरह से आपको यहाँ पे कोई आईसी वगैरह रिमूव नहीं करनी है। ये फिर आपकी 100% प्रॉब्लम सॉल्व ज़रूर होगी, क्योंकि ये तो इसके हमें लास्ट सारी इसका सपोर्ट रामबाण कर लेनी है है, फिर ऐसे ही। ये आपकी 100% होगी, ठीक है गाइस। जैसे मैं सफ़ा कर रहा हूँ, याद रहे बस लास्ट की 2 और शुरू की 2 नहीं काटनी है, ये हमारी चार्जिंग की होती है मेन, ठीक है। अब देखिए हमने यहाँ से सफ़ा कर दी है सभी प्रिंट इसके, जो भी हमारी पुरानी पिन थी। अब सिर्फ हमारी शुरू की 2 और लास्ट की 2 बची चला हैं रहे हैं, पिन, वे वीडियो हमारी शूट कर चार्जिंग के रहा लिए हूँ। हो गई। और बस अब इनकी सभी क्लियर पिन को हटा मैं ऐसे देंगे, ये ऐसे सारी मतलब जो भी पिन कट्टी हैं हमने सफा कर लेनी उनको है, हटाना देखिए। भी है सोल्डिंग मैंने आयरन से, काट ठीक के है गाइस। अच्छे से देखिए सफा हट कर चुकी लिया है, है। उस पर थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ इसको है, हम एक बार फिर से ठीक चेक है। कर थोड़ा लेते सा यहाँ हैं। से सफ़ा कर सकते हो, इसमें वरना प्रॉब्लम ये सफ़ा भी है, करने नहीं की तो आप ज़रूरत इसको नहीं है, कनेक्टर पैक कर नया दीजिए लगा बस। के कर सकते ठीक हो। है बस गाइस, इसका हमने यहाँ कनेक्टर पे हम नहीं पैक कर बदलेंगे, दिया है क्योंकि ये इसका अच्छे से, कनेक्टर जो मतलब ओरिजिनल ऐसे ही। होता है अब वही हम जरा अच्छा एक बार होता है। आपको चेक करके दिखाता हूँ। देखिए देखिएगा पूरी फुल स्क्रीन पे था पहले, वो थोड़ा चला गया, चला जाएगा, बेफिक्र आइए, थिनर है वो, तो कोई हम इसको प्रॉब्लम एक बार नहीं। चेक कर लेंगे अब। ठीक देखिए है, मैं इसको मोबाइल अब चेक कर रहा हूँ। ऑन हो रहा है, देखिए ऑन तो होने ये के बाद अब प्रॉब्लम मैं देखते देखता हैं। हूँ ये दूर हुई नहीं हुई। तो इसकी बैकलाइट अब देखते हैं गाइस। सब मेन प्रॉब्लम इसकी 10 बैकलाइट की, सेकंड वो में मैंने बता मतलब ही दिया, इसका ये जब लीड इन पावर होएगी ये आउट जो होएगी तो ये बैकलाइट समस्या है बनेगी। बंद होनी 1 चाहिए। तो 2 देख लेंगे अब। 3 1 4 2 5 3 6 4 7 5 8 6 9 10। देखिए 7 गाइस डिम भी 8 हुई, अब ये बंद भी 9 होगी, अब 10। बंद होगी। देखिए देखिए हमारे गाइस बंद भी काम हो हो गया। चुकी है। तो ऐसे तो ही आप ये भी डिम भी हुई, कर बंद भी सकते हुई, हैं इसको। काम अब ये अच्छे से प्रॉब्लम करेगा। अगर आए तो इसमें तो 100% आप ये ये बिल्कुल सारी प्रॉब्लम ठीक आपकी कर सॉल्व सकते हो हैं ऐसी जाएगी, प्रॉब्लम। कभी भी ठीक आप है, आजमा के आज देख के लिए लेना। इतना ही दोस्तों, तो थैंक आज यू। के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।